अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और नया कदम सिनेमैटिक वीडियो की तरफ ज़ियन करें और आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और इसमें हमें क्या क्या मिलता है और क्या क्या इसमें फ़ीचर हैं वो जानेंगे। इसके साथ हमें एक कैरी बैग मिलता है, तो इसके हम अनबॉक्सिंग करते हैं। इसके साथ हमें मिलती है एक गाइड बुक, केबल बॉक्स, कैमरा प्लेट, बैटरीज, बैटरी चार्जर, मिनी ट्राइपॉड और केबल। केबल बॉक्स है जिसमें हमें जो है ऑल कैमरा केबल्स मिलती हैं और साथ ही जो है दो HDMI केबल, मिनी HDMI केबल दी गई है, बैटरी चार्जर, इसके साथ में 3 बैटरीज मिलती हैं और चार्जर मिलता है। और ये चार्जर के साथ आम सेलफोन चार्जर लगेगा जो 4 एम्पेयर का होगा, वो आपने लेना है।